अस्सलामुअलैकुम प्राइस इन पाकिस्तान ऑफिशियल चैनल में खुश आमदीद। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं वीवर्स फिएट 480 आप मॉडल, लेकिन कीमत बहुत मुनासिब। तो वीडियो का आगाज़ करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट कि जो लोग अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो वीवर्स मैं आपको ये दिखा रहा हूँ फिएट 480 मुख्तलिफ एंगल से रिव्यू करूँगा, आप देखते जाएं गौर से और उसके बाद जल्दी से ट्रैक्टर की डिटेल बता दूंगा। लेकिन अगर ट्रैक्टर पसंद आए डील अपनी ज़िम्मेदारी पे करनी होगी। वीडियो के अंदर ट्रैक्टर के मालिक का नंबर आपको मिल जाएगा। वीवर्स ये आप ट्रैक्टर देखते जाए, दूसरी साइड से आपको ट्रैक्टर दिखा देता हूँ। फिएट 480 न्यू हॉलैंड स्पेशल आपके सामने ये जूम करके आपको करीब करके भी दिखा देता हूँ ताकि आप मुकम्मल इत्मीनान से ट्रैक्टर देख लें। वीवर्स आपको बताता चलूँ, ये आपके सामने ट्रैक्टर की पेटी शो वगैरह। ट्रैक्टर मालिकान का कहना है कि बिल्कुल ओके ट्रैक्टर। ट्रैक्टर का इंजन गेयर हिस्सा बिल्कुल ओके। तकरीबन ट्रैक्टर मुकम्मल तेरान है। ये नीचे से ट्रैक्टर का इंजन देख लें और ट्रैक्टर का पंप वगैरह भी बिल्कुल ओके है। सेल्फ स्टार्ट ट्रैक्टर है वीवर्स, आपके सामने आपको दिखा रहा हूँ। ये ट्रैक्टर का इंजन इस साइड से आप देख लें और दूसरी साइड से भी आपको दिखा देता हूँ। ये दूसरी साइड भी आपके सामने है वीवर्स। ये थोड़ा जूम करके करीब करके आपको दिखा देता हूँ कि माशाल्लाह कितनी लश कंडीशन के अंदर है। तो आगे चलकर आपको ट्रैक्टर के टायर रिम वगैरह भी उनका रिव्यू भी करा देता हूँ ताकि आप मुकम्मल इत्मीनान से ये ट्रैक्टर देख सकें। तो वीवर्स फिएट 480 जिसका आपको रिव्यू करा रहा हूँ, तो आइए इसकी डिटेल की तरफ चलते हैं। तो सबसे पहले इसके मॉडल की बात करते हैं। तो वीवर्स ये फिएट 480 ये दूसरा टायर भी देख ले माशाल्लाह। इसके मॉडल की बात करते हैं तो ये 2012 मॉडल है जिसका आपको रिव्यू कराया जा रहा है। आप देख रहे हैं आपके सामने है। तो वीवर्स इसकी लोकेशन डिस्ट्रिक्ट मुल्तान, ज़िला मुल्तान के अंदर ये ट्रैक्टर मौजूद है, उधर देखा जा सकता है। तो इसकी जो मौके पे डिमांड है ट्रैक्टर मालिकान कर रहे हैं 6,80,000 रुपये। लेकिन अगर ट्रैक्टर पसंद आ जाए, आप ख़रीदना चाहें, तो ट्रैक्टर मालिकान का कहना है कि कमी बेशी यानी कि प्यार मोहब्बत आपसे हो जाएगा। तो वीवस बहुत अच्छी कंडीशन के अंदर ट्रैक्टर है, बिल्कुल साफ़ सुथरा ट्रैक्टर है, सेल्फ स्टार्ट ट्रैक्टर है। तो मैं वीडियो के अंदर ही ना ट्रैक्टर के मालिक का नंबर आपको दे दूंगा। अगर आप ट्रैक्टर खरीदना चाहें तो अपनी ज़िम्मेदारी पे डील कर लें। और अगर आपने भी कोई चीज़ शेयर करनी हो और फ्री के अंदर यूट्यूब पे वीडियो लगवानी हो तो आप कमेंट्स के अंदर हमसे रब्ता कर सकते हैं।